तो गाइस आज हम आए रेलवे स्टेशन और आज हम छुट्टी जा रहे हैं अपने घर, जो कि बिलासपुर रामपुर दोनों ही हमारे घर है। और आज हम 3 बजे उठे थे, कितना अच्छा नज़ारा था, सूरज भी निकल रहा था। हमने पैकिंग की और टैक्सी पकड़ के आ गए। अब हमारी ट्रेन का टाइम हो चुका है और हम चलते हैं ट्रेन में। Hamsafar Express is running this 3 hours 45 minutes to extension 2 arrive at 6 hours 45 minutes. विलंब से चलने की सूचना है। ये गाड़ी 6:05 अगरतला बेंगलुरु हमसफर एक्सप्रेस। लगेगा यार थोड़ा, अभी तो 6:30 बज रहे, 6:30 तो 7 बजे ट्रेन आएगी। ट्रेन तो लेट हो गई थी, पहले कर रही थी 6 बजे की, पर हो गई लेट 7 बजे की। अब आधा घंटा पहले तो वो गाइस क्या करें, कुछ तो मैंने ब्लॉग ही बना लेता हूँ, तो मैंने ब्लॉग बना लिया। कितनी सही ट्रेन तो बैठे हैं, बिल्कुल ठीक ट्रेन तो बैठे आप सच्ची। मैंने बच्चा कितना ही ना घबरा गया, नंबर चेक करना भूल गए, तो शुक्र है तुम ट्रेन नंबर क्या 1590 ओके 15,909। एकदम बैठे ना, एकदम करा हुआ है हाडी दूजी ट्रेन भी हो सकती है। वैसे मैं जरूर तो एक और नंबर देख लिया, पर मैं क्या सही फिर बह गया हूँ इधर बैठा। कितनी चाय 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 बोलो कितनी चाय चाय बोलो कितनी
गाइस देखो इस जगह में कितना सारा पानी है और घर भी पानी के अंदर डूबे हुए हैं, इतना सारा पानी है। और ये सब जो है बारिश के कारण हुआ है। बारिश इतनी पड़ती है लोगों का घर ही डूब गया पानी में। बोले कितनी चाय पूरी सब्जी दाल मुर्गा आमलेट चाय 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 बोलो कितनी चाय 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 बोलो कितनी चाय 4 चाय 1 किलो दूध 2 गिलास चाय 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 चिकन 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 डोसा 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 नाश्ता नाश्ता। तो गाइस मैं बोर हो रहा हूँ, क्या करें? बैग दिखे ना यार, मान जा प्लीज, दे दे। पापा ने कहा मेरे खोल ही बैठे थे, क्या दे पापा मुझे थोड़ी छोटी थी दे आप पापा बोल दे थोड़ी कुछ। बोर हो चुका हूँ और मेरा भाई थोड़ी स्पोर्ट मांग रहे तो मैं नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा भाई? क्यों देगा? अब अंग्रेजी भी मार तो बोल रहे हैं तो क्या करूँ? अब तो मैं फोन में लग गया थोड़ा, तब भी मेरा टाइम पास नहीं हो रहा है। अब कमेंट सेक्शन में कुछ आइडिया दो, क्या घर पे सब जाने वेट कर रहे हैं और ट्रेन लेट हो जा रही है बार बार। पहले हम जंक्शन पर खड़े थे, अपने जंक्शन पर जहाँ से हम ट्रेन में बैठे, वहाँ भी थोड़ी ट्रेन 2-3 आधा घंटा लेट हो गई थी। 6 बजे थी और 7 बजे, सॉरी 1 घंटा लेट हो गई थी। तो हमने वेट किया, बैठे ही रहे जंक्शन पे, फिर जाके आए तो अब बैठे हैं हम। ऐसे काम चलते रहा। कैसे खाएंगे? मर के लाइए ना, खाइए ना, समझ से खाइए, आराम से खाइए। ऐसे ट्रेन को जड़ना बना दिया है। झाल में So yummy water. झाल में हाँ लीजिए। अरे झाल में बोला भाई चल बेटे। अरे झाल में